ऑटोमेटिक पोल्ट्री फार्म एक ऐसा पोल्ट्री फार्म जहां पर सभी चीजें आपकी ऑटोमेटिक तरीके से होती है। वहां पर आपको लेबर की बिल्कुल भी जरूरत नहीं होती। अगर आपको अपने बर्ड्स को फीड देना है वो भी ऑटोमेटिक तरीके से होगा, पानी आपको देना है वो भी ऑटोमेटिक तरीके से होगा, ह्यूमिडिटी, टेम्परेचर या जो भी चीजें मेंटेन करनी है वो आपकी सभी चीजें ऑटोमेटिक तरीके से होती है। उसमें आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। इस फार्म पर आप 35 दिन के अंदर एक स्लॉट तैयार कर सकते हैं। चलिए जानते हैं इस ऑटोमेटिक पोल्ट्री फार्म के बारे में। जैसा कि आप यह देख पा रहे हैं, अंदर से आपका ऑटोमेटिक पोल्ट्री फार्म आपका ऐसे दिखता है। पोल्ट्री फार्म के अंदर आपको टेम्परेचर मेंटेन करना होता है, ह्यूमिडिटी मेंटेन करनी होती है, अपने बर्ड्स को आपको फीड देना होता है, पानी देना होता है, जिसके लिए आपको लेबर की जरूरत होती है। यहाँ पर आपको लेबर की बिल्कुल भी जरूरत नहीं होगी, सभी चीजें आपकी ऑटोमेटिक तरीके से यहाँ पर हो जाएगी। जैसा कि आप यह देख पा रहे हैं, यह है आपका ऑटोमेटिक तरीके से फीड देने का सिस्टम। यह जो आप पाइप देख पा रहे हैं, पाइप के अंदर आपकी चेन चलती है। ये जो नीचे आपके ढक्कन टाइप में लगे हुए हैं फीड देने के लिए, इसमें आपका फीड हमेशा गिरता रहता है। जो आपकी बर्ड्स है उनके पास आपका फीड ये पहुंचता रहता है। आप अंदर देख सकते हैं कि इसके अंदर आपका फीड डाला हुआ है। इसमें आपको फीड कब देना है कब नहीं देना, यह सभी चीजें आपकी ऑटोमेटिक तरीके से होती है। यह सभी चीजें जो आपका कंप्यूटराइज्ड सिस्टम है वह वहां पर देखता है। 35 दिन के लिए यह आपका सेट हो जाता है। पहले दिन आपको कितना फीड देना है, दूसरे दिन आपको कितना फीड देना है, 5 दिन बाद आपको कितना फीड देना है, 30 दिन बाद आपको कितना फीड देना है। सभी चीजें ऑटोमेटिक तरीके से होती है, आपको कुछ भी सेट यहाँ पर नहीं करना है। दूसरा आप देख सकते हैं कि पानी देने के लिए सिस्टम। पानी देने के लिए जैसा कि आप यह देख पा रहे हैं, यह आपका एक तरह से पहले पानी को फिल्टर कर देता है। पानी फिल्टर करने के बाद जैसे आपका फीड जाता है पूरे पाइप में, पानी आपका पूरे पाइप के अंदर चला जाता है। जैसा कि आप यह देख पा रहे हैं, इसके ऊपर आपके छोटे नोजल टाइप में लगे हैं। जब भी जो आपका चूजा होता है वो इसमें चोंच मारता है तो पानी आपका नीचे चला आता है। यह आप देख सकते हैं कि पूरी लाइन आपकी वहां से वहां तक आपकी पानी की बिछी हुई है। चलिए एक बार इस फार्म का हम आपको पूरा व्यू दिखा देते हैं। आगे इसी वीडियो में हम आपको इस फार्म पर जो सभी चीजें ऑटोमेटिक तरीके से होती है वो सभी चीजें आपको दिखाएंगे कि टेम्परेचर आपका कैसे मेंटेन होता है, ह्यूमिडिटी आपकी कैसे मेंटेन होती है, और बायोसिक्योरिटी जो सबसे मेन आपका पोल्ट्री फार्म के अंदर रहता है वो कैसे मेंटेन होती है। जैसा कि आप यह देख पा रहे हैं, यहाँ पर यह आपका पूरा पोल्ट्री फार्म है। आपका फीड यहाँ पे लगाया गया है, पानी का लगाया गया है। यह फार्म आपका आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यह आपका बनाया गया है, ताकि जब भी तेज हवा भी आए तो यह आपका फार्म हिले या डुले ना या गिरे ना। यह फार्म आपका फुल्ली आपका एयर पैक है। यहाँ से बाहर की हवा आपकी अंदर नहीं आ सकती है, अंदर की हवा आपकी बाहर जा सकती है, जिसकी वजह से बायोसिक्योरिटी मेंटेन करना आपका बहुत ही ज्यादा यहाँ पर आसान आपका हो जाता है। अब हम आपको दिखाते हैं कि इस फार्म पर आपका टेम्परेचर कैसे मेंटेन किया जाता है। आप सामने देख सकते हैं कि तकरीबन यहाँ पर आपके 9 फैन यहाँ पर लगाए गए हैं, जिसमें आपका एक फैन यहाँ पर चल रहा है। यह आपका जो फैन है ऑटोमेटिक तरीके से चल रहा है, ऑटोमेटिक सिस्टम है। उसे पता है कि अंदर आपका कितना टेम्परेचर उसे मेंटेन करना है। अगर उसे लगेगा, जैसे कि अभी आप देख सकते हैं कि यह यहाँ पर बंद हो गया, अंदर जब भी ठंड होती है तो यह अपने आप को बंद कर देता है। ऑटोमेटिक तरीके से पंखे यह चलते हैं ताकि आसानी से टेम्परेचर मेंटेन हो सके। गर्मियों के टाइम पर भी यह आपकी बर्ड्स ऑटोमेटिक तरीके से यहाँ पर आपकी सस्टेन कर सकती है। ऑटोमेटिक तरीके से यह आपका चलता है। इसमें मेन खास बात है कि आपको सिस्टम एक बार सेट करना होता है। आपका पहले दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन आपको कितना टेम्परेचर मेंटेन करना है, ह्यूमिडिटी मेंटेन करनी है, फीड देना है, पानी देना है, सभी आपका ऑटोमेटिक तरीके से होगा। अब जैसे कि हमने आपको दिखाया था कि आपकी जो वाटर लाइन है वह आपकी पानी यहाँ पर पहुंचाती है। आप देख सकते हैं कि जो आपका चूजा है वो किस तरीके से यहाँ पर आपका पानी पीता है। यहाँ पर आपकी जो वाटर लाइन है, सबसे मेन फायदा इसका यह है कि यह आपका ताजा पानी पीता है। जब भी चूजे का आपका पानी पीने का मन होगा, जब भी वह पानी पिएगा, कोई आपका बेकार पानी, रखा हुआ पानी यहाँ पर नहीं रहेगा। आप देख सकते हैं कि चूजा जब भी चोंच ऊपर आपकी जो नोजल टाइप में है उस पर आपकी मारता है तो वह पानी उससे पी सकता है। अब जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि वीडियो के स्टार्टिंग में हमने आपको फीड सिस्टम दिखाया था। फीड सिस्टम यहाँ पर आपके देख सकते हैं कि चूजे जो हैं वो फीड कितनी आसानी से आपके यहाँ पर खा रहे हैं।
ऑटोमेटिक तरीके से जो फीड है आपका यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन उसका होता है। फीड कितना फीड उसको जाना है, पहले दिन के चूजे को कितना जाना है और 30 दिन के कितने को जाना है, यह सभी पहले से आपका सेट रहता है। इस फार्म पर आप 30,000 चूजे एक बार में पाल सकते हैं। अगर हिसाब लगाकर देखें तो एक चूजे पर आपको 25 रुपए बचते हैं। अगर आप 30,000 चूजों पर हिसाब लगाकर देखें तो आपको 7.5 लाख रुपए की बचत होती है। इस फार्म की कैपिटल इन्वेस्टमेंट आपकी 60 लाख रुपए के करीब है। अगर आप देखें कि एक स्लॉट में आप 7.5 लाख रुपया बचा सकते हैं। अगर आप एक साल के अंदर 9 स्लॉट तैयार करते हैं, जो आसानी से हो सकता है, तो इसकी जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट है आप एक साल के अंदर ही निकाल सकते हैं। इतना यह मुनाफा आपको देता है। तो किसान भाइयों, यही था आपका इस वीडियो में। आने वाली वीडियोस में हम आपको पोल्ट्री पर और भी वीडियोस दिखाएंगे। उसमें हम आपको बताएंगे कि आप पोल्ट्री फार्म किस तरीके से मैनेज कर सकते हैं, उस पर आप प्रॉफिट किस तरीके से कमा सकते हैं। सभी चीजें हम आपको आने वाली वीडियोस में बताएंगे। पोल्ट्री फार्म पर हम आपकी एक पूरी सीरीज करने वाले हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप यह वीडियो लाइक करें, सभी किसान भाइयों तक आप यह वीडियो शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप यह चैनल पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय किसान।